आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं आपका दोस्त मोहम्मद अतीक आज आपके लिए एक अदद 1 to 5 का पैकेज लेकर आए हूँ। अगर आप भी अपने 1 to 5 को कबाड़ में बेचने जा रहे हैं या पुराना 1 to 5 अपना सस्ते पैसों में बेचने जा रहे हैं तो उससे पहले हमारा ये पैकेज लाजमी देखिएगा। 28,500 रुपये में आपकी गाड़ी की न्यू लुक निकल के आ सकती है। कैसे आए आपको पैकेज दिखाते हैं और सिंगल पीस के प्राइस भी आपको लास्ट में बताएंगे। एक अदर टैंक फ्यूल है, 1 साल की जोड़ से लीक की गारंटी है। 3200 ग्राम वेट है जेनमन इस टैंकी का। जेनमन से 100-200 ग्राम वजन ज्यादा ही होता है और इसके स्टिकर भी बड़े हैं, ये चेक कर सकते हैं। जेनमन की फर्स्ट कॉपी है, ये आपको इसी पैकेज में मिल जाएंगे। और इसके अंदर ये टापे जो हैं अनब्रेकेबल वाले, ये फुल फ्लेक्सिबल वाले टापे हैं इसके अंदर। ये चीज भाई को इन कानों के साथ, मेटल के कान के साथ इस टैंकी टापों का सेट चाहिए होगा, अलहदा से 4000 रुपये का मिल जाएगा और ये पैकेज में भी हम दे रहे हैं। और उसके बाद ये सीट चेक करें, ये नरम फोम वाली सीट है, ये मेटल का इसका ये पिछला पत्थर है और फाइबर लगा हुआ है। ये न्यू मॉडल की सीट है, ये चेक कर सकते हैं। जिस भाई ने अलहदा से लेनी होगी तो 3500 रुपये की मिल जाएगी। ठीक हो गया। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास होंडा एटलस की जेन्युइन सीट भी होती है, ये आप चेक कर सकते हैं। इसका रेट है 4200 रुपये। ठीक हो गया। ये डिस्काउंट करके 4000 रुपये में अपने व्यूवर्स को दे देंगे। लेकिन हमने जो इस पैकेज में डाली हुई है ये TZM इंजीनियरिंग की है। अगर कोई भाई एटलस होंडा की जेन्युइन वाली डलवाना चाहता है तो 500 रुपये का फर्क है। ठीक हो गया। उसके बाद ये एटलस होंडा का जेन्युइन सैलेंसर, ये चेक करें, इसके क्रोम साउंड की गारंटी होगी। जिस भाई ने अलहदा से लेना होगा तो उसको ये 3500 रुपये का अलहदा से मिल जाएगा। उसके बाद ये मिल्लत इंजीनियरिंग के डब्बा पैक शॉक्स हैं जिसकी 6 महीने की हमारी गारंटी होती है। ये शॉक्स भी आपको मिलने जा रहे हैं 2500 रुपये में। और उसके बाद ये फ्रंट शॉक, ये चेक करें, ये मोटे बाटमों वाले हैं, ये लोकल वाले नहीं है, अच्छी क्वालिटी के हैं। जिस भाई ने अलहदा से लेने हो इसकी हमारी 6 महीने की ये वर्किंग की गारंटी होती है। और जिस भाई ने अलहदा से लेने हो तो उसको भी ये 4500 रुपये के अलहदा से मिल जाएंगे। और ये मेटल का चैन कवर है, ये चेक कर लें, ये अलहदा से लेना है 850 रुपये। ये DID का गरारी सेट है, ये अलहदा से लेना है तो 1550 रुपये इसका रेट है। अच्छा जी, इसके बाद ये अलहदा से फ्रंट मोनोग्राम चाहिए हो तो 150 रुपये का। ये बैकलाइट की ब्रैकेट है भारी वाली 200 रुपये की। ये टोयो कंपनी की प्योर कॉपर की वायरिंग है, ये भी आपको मिलने जा रही है इसी पैकेज में 750 रुपये की वायरिंग है। इसके बाद ये फुटबार की रफ्ते हैं, ये 150 रुपये की अलहदा से मिल जाएंगी। ये डबल फुटरस, ये डबल किल्ली वाले फुटरस हैं भारी वाले, ये 300-350 के मिलते हैं। हमारे पास जो ये वीडियो लेके आएगा उसको हम 250 रुपये के दे देंगे। उसके बाद ये मीटर 0 मीटर होगा न्यू मशीन में, ये होंडा का लोगो लगा हुआ है। इसको 5000 किलोमीटर की गारंटी है। भाई हमारा काम सज्जी दिखा के खब्बी वाला नहीं है, रिपेयर वाली मशीनें नहीं मिलेंगी। जो आपको दिखा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वही आपको देंगे। ये सिंगल पीस के प्राइस बताने का मकसद ये होता है कि अगर आपने इस पैकेज को पूरा नहीं लेना तो अपनी मर्जी की चीज ले सकते हैं। ठीक है, उसके पैसे आगे लिखें और उसको टोटल कर लें। ठीक हो गया। ये पैकेज के प्राइस अलग होते हैं और कोई कस्टमर हमें ये ना कि भाई इसमें से ये 3 चीजें नहीं लेनी तो ये बता दें कितने पैसे होंगे। आप सिंगल पीस के प्राइस लिखें जो आपने लेनी है और उसको टोटल करके अमाउंट बनाएं। हमने पैकेज दिया हुआ था डिस्काउंट करके। अब आप मुझे आकर कहें कि भाई मैंने सलेंसर नहीं लेना, सीट नहीं लेनी, बताएं कितने पैसे हैं। तो सर माजरत के साथ हमने तो डिस्काउंट किया होता है। फिर आप ऐसा करें सारी चीजें माइनस करवाएं और हमारे से हाथ से 3-4 हज़ार रुपये ले जाएं। ठीक हो गया। तो ये डिस्काउंट का पैकेज होता है। तो आपने अगर पैकेज के अलावा चीजें बाय करनी है तो आपसे गुजारिश है कि जो चीज आपने परचेज करनी है उनके सिंगल पीस के प्राइस मैं बता रहा हूँ तो आपने उसके हिसाब से जो है ना अपने पैसे आगे लिख के टोटल करने हैं। अच्छा, ये मीटर आपको मिल जाएगा 1200 रुपये का, इसकी 5000 किलोमीटर की गारंटी है। उसके बाद ये क्रोन लिफान की 3 पीस किट है, ये चेक करें, लोकल नहीं होगी। हम हमेशा जो है ना क्रोन लिफान की देती हैं क्योंकि इसका जो फ्यूल टैंक का जो ढक्कन होता है ना, कैप होती है, ये भारी होती है, साइड लॉक भी भारी होता है, अच्छी क्वालिटी में होता है। ये आपको 1150 रुपये का अलहदा से मिल जाएगा। ये 1 अदद क्रोम ग्लास है, ये भी आपको इसी पैकेज में मिल जाएंगे। इसकी जोड़ी आपको अलहदा से लेनी होगी तो 300 रुपये की मिल जाएगी। ये चेक करें, 1 अदद बैकलाइट है, VIP क्वालिटी में है। अगर लोकल चाहिए होगी ऐसे कंपनी में हमारे पास मौजूद होती है, वो 200 रुपये की होती है, ये 350 रुपये की है अलहदा से किसी भाई ने लेनी हो। उसके बाद ये 4 अदद इशारे इसी पैकेज के अंदर नरम रबड़ वाले, ये चेक करें, इसके क्रोम की क्वालिटी चेक करें। ये आपको अलहदा से लेने होंगे तो 1100 रुपये के 4 मिल जाएंगे।
उसके बाद ये हेडलाइट आ गई, ये 23 गेज का रिंग लगा हुआ है, करैलिक का शीशा है, वाटर प्रूफ कुप्पा लगा हुआ है इसको, और इसकी रोशनी के आगे अगर जाला आए तो ये काबिले वापसी है। ठीक हो गया, ये भी हम वापसी कर लेंगे। उसके बाद ये हैंडल की मुठियां आ गई, ये भी आपको इसी पैकेज के अंदर मिल जाएंगी। और उसके बाद ये हैंडल है, ये जेन्युइन हैंडल है, ये चेक कर सकते हैं आप, ये बारकोड लगा हुआ है, ये प्योर जेन्युइन है, एटलस होंडा का, कोई बी पेयर कोई सी पेयर नहीं होगा। ये आपको इसी पैकेज के अंदर मिल जाएगा। उसी के साथ इसके अंदर जो है ये ग्रिप सेट है, ये लॉन्ग वायर में ग्रिप सेट है और कंपनी वाइज है, लोकल काम नहीं करते, ये चेक कर सकते हैं। अच्छा ग्रिप सेट है, इसकी हमारी गारंटी होगी, ये चेक करें। कॉपर की वायरिंग होती है, इसकी हम गारंटी देते हैं। और इसी के साथ एक अदद मरगार्ड की जोड़ी है, इसकी क्रोम की क्वालिटी देख लें, ये बारकोड लगा हुआ है, जेन्युइन एटलस होंडा का होगा। ये आज पैकिंग से निकाल के इसलिए रखा हुआ है कि कस्टमर जो है ना कहते हैं कि भाई आप वो रैपिंग वगैरह उतारते हैं, बड़ी लंबी हो जाती है वीडियो, तो आप पहले ही निकाल के रख लिया करें। अच्छा, चंद चीजों के जो है ना मैं रेट देना भूल गया हूँ। ये बैकलाइट 350 की, ये 300 के, हेडलाइट 450, इशारे 1100 रुपए के 4 हैं। ये हैंडल की मुठियां ग्रिप सेट मुकम्मल 2200 रुपए का मिल जाएगा जेन्युइन हैंडल के साथ। मरगार्ड की जोड़ी आपको अलहदा से चाहिए होगी तो 2900 रुपए की मिल जाएगी। जेन्युइन एटलस होंडा के मरगार्ड की जोड़ी 2900 रुपए की अलहदा से मिल जाएगी। और अगर किसी चीज का रेट बताना भूल गए हूं तो आप कमेंट्स में कर ही लेते हैं हमारे से, क्योंकि हमने वीडियो में भी बताए हुए होते हैं, आपने बाद में हमसे कमेंट्स में भी पूछना होता है, तो हमें वहां पर भी आपको जवाब देना पड़ता है। अच्छा, हमारी लोकेशन के हवाले से बात कर लें तो ये इजाज ट्रेडर्स का बोर्ड है हमारा। ठीक हो गया, इजाज अहमद, अतीक, इरफान, उमर। ये अतीक मेरा नंबर है 0324 940 8132, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। ये डील सारी अगर किसी भाई ने लेनी है तो 28,500 की मिल जाएगी और कैश ऑन डिलीवरी नहीं है, फिजिकली हमारी दुकान से आके लेनी पड़ेगी। अच्छा, हम वीडियो शूट कर रहे थे तो हमारे एक कस्टमर हैं, उन्होंने हमारी डील लेनी थी 26,000 वाली, तो वो भाई हमारे पास आए, उन्होंने ये डील देखी तो उन्होंने हमसे कहा कि ना मुझे फिर आप यही डील दे दें। उन्होंने रिम ऐड करवाए हैं इसके अंदर और तारें ऐड करवाई हैं। आज भाई से बात करवाते हैं आपकी। ये अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, कहाँ से तशरीफ लाए हैं? जी मैं सियालकोट से आया हूँ। सियालकोट से आए हैं, कैसा लगा आपको ये पैकेज? माशाल्लाह बड़ा बेहतरीन पैकेज है। मैं स्पेशली आपकी वीडियो देख के फिर सियालकोट से, ये इधर है कैमरा, इधर बात करनी है। जी मैं स्पेशली सियालकोट से भाई की शॉप पे आया हूँ, इनकी वीडियो देखी थी मैंने टिकटॉक में। अच्छा, तो पैकेज मैं 26,000 वाला लेने आया था, लेकिन मुझे ये पैकेज अच्छा लगा, फिर मैंने ये करवाया। अच्छा, जो चीजें हमने यानी कि वीडियोस में हम बता रहे हैं तो वैसी हैं कि कुछ फर्क है? बिल्कुल वैसी है, सेम है, बिल्कुल सेम। यानी कि ये तो नहीं है कि हम दिखा कुछ रहे हैं और दे कुछ रहे हैं, सामान में सेम जो दिखाया वही दे रहे हैं। अच्छा जी, ठीक हो गया जी। ले जी व्यूअर्स, ये आज पैकेज आपको देते देते जो है ना अल्लाह पाक ने जो है ना हमारी रोजी में बरकत डाल दी है। ये अब हम ऐसे ही पैक करके भाई को दे देंगे, सियालकोट ले जाएंगे। इसी के साथ इजाजत दें जी, मैं आपका दोस्त मोहम्मद अतीक। अस्सलाम वालेकुम।